Yep. हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन। कैसे भाई सब लोग? आप लोग? ओ ग्रेट ग्रेट, आई हेल्प यू ऑल फ्रॉम द डेप्थ ऑफ माय हार्ट एंड आई आल्सो वेलकम्स यू ऑल। ओके डियर, टुडे वी गोइंग टू स्टार्ट आवर न्यू लेसन एंड टुडेज लेसन इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस एंड आई एम वेरी श्योर इफ यू लर्न टुडेज क्लास डेफिनेटली यू विल गेट समथिंग डिफरेंट and this topic will you use an hybrid means the line which we are going to learn today you have to get this line regularly it will become your compulsion to use this sentence in your daily life it will become your compulsion so first of all try to understand this concept in a deep today we are going to learn use of let okay we are going to do today we are going to do use of let okay Yes, use of let. It's very, very, very important topic for us. Okay, and it is also important for us because in our life there are so many cases, there are so many times when we become confused. What should I reply? How should I ask the questions? How should I reply to the answers? In all these cases, what we are doing? That the same thing we are going to learn today. What happens? Actually, you can say. Let have three meaning. First of all, I would like to inform you all. I am seeing you all comment. Don't worry for that. Okay. Bilkul. Okay. Don't worry for that. Now I will try to be regular. If you, I think yesterday and the day before yesterday, I was absent. I could not attend the class.
and but I also try to give you at least the recorded class. Okay, let's suppose if I'm not at a station, I'm outside the station. Okay, so at that instant, I will try to send you at least some important topic, maybe that in a recorded form. And also, I will today try to attach all these videos on an app. I'm very sure that it will happen today. And some PDFs will be also uploaded there today. It will be uploaded. That's my guarantee. So what happens? Let have three meaning. This is what. If I will talk in a Hindi sense, what will you say? किसी को काम क्या करने देना, करने देना है, करने देना. बात समझिए, मैंने क्या बोला आपसे, मैंने आपसे बोला कि आप किसी कोई काम क्या करो, करने दो. मैंने क्या बोला आपसे, करने देना या करने दो. ध्यान समझिए, ये हम लोग क्यों कहते हैं, ये हम लोग इसलिए कहते हैं कि अगर आप किसी को आप अलाउ कर रहे हैं ना, जैसे मैं बोलूँ आपको क्या कि हाँ, बात समझिए, आपने क्या किया, किसी काम को बोला क्या कि भैया ये काम जो हो रहा है ना, इसको उनको करने दो. या सेकंड कॉन्सेप्ट क्या होता है यूज हिंदी में, यहाँ पे होने दो. ध्यान समझिएगा, सबसे पहला आपको इम्पोर्टेंट चीज बता रहे हैं, दो चीज, या तो करने दो या तो होने दो. एक्चुअली इफ यू ट्राई टू अंडरस्टैंड द मीनिंग ऑफ दिस बोथ केसेस, यू विल गेट अ डिफरेंट कॉन्सेप्ट. हियर व्हाट करने दो मींस, व्हाट समवन इज डूइंग हियर, समवन इज डूइंग देयर, एंड यू नो अबाउट हिम और हर हु इज परफॉर्मिंग दैट टास्क. बट इन केस व्हेन आई एम सेइंग दैट लेट इट शुड बी हैपन, उसे होने दो ना, जो भी हो रहा होने दो. Only you have to become an observer to observe what actually happening there. So in that case, you may say what? Haan, let it should be happen. So what happens? आप कह सकते हैं कि किसी को हम जब लोग allow करते हैं, allow करना समझ रहे होंगे आप, permission देते हैं, okay? And also जब किसी को हम लोग छोटा मोटा order भी देते हैं. In these three cases, try to understand the concept. The first one is just allow. If you are allowing someone, you are giving permission to someone, and also if you are having order to someone, आप किसी को order देंगे, किसी को permission देंगे, या किसी को allow करेंगे. बात समझ में आ रही है? And sometime permission में भी दो चीज होता है, दो चीज़ समझिए ध्यान से. एक होता है क्या, permission को grant कराना, permission लेना किसी को, permission क्या करना, किसी को देना, किसी को sanction करना. मतलब परमिशन लेना और परमिशन देना दोनों होता है, किसी से परमिशन आपको लेना है और किसी से आपको परमिशन देना है. दोनों केस में परमिशन का कॉन्सेप्ट यूज होता है, दोनों केस में. बात समझिए, क्या होता है, जो परमिशन का कॉन्सेप्ट है दोनों केस में होता है, परमिशन लेने के भी कॉन्सेप्ट में और परमिशन को देने के भी कॉन्सेप्ट में. मेरी बात समझ में आ गई. अब यहाँ पे समझना क्या है आपको हमें, आई होप सब लोगों को मेरी वॉइस इजिली ऑडिबल है, एंड आई डोंट थिंक दैट यू आर गेटिंग एनी प्रॉब्लम रिगार्डिंग टुडेज क्लास. ओके, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. भारत, हाँ जी, गुड मॉर्निंग. सो मेरी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही जी, बताओ फटाफट सब लोग. आपको मेरी बातें तो समझ में आ रही है ना? ओके, आई एम ट्राई टू कनेक्ट इन टू यू ऑल. हाँ बिल्कुल, बात सही भाई. ओके, दिस क्लास विल बी ओनली अटेंड बाई ऑल दोज स्टूडेंट्स हु आर इन आर रेगुलर कनेक्शन. ओके, एंड दिस क्लास कैन नॉट बी शेयर्ड बाई यू. इफ यू विल शेयर दिस क्लास, इट विल नॉट विजिबल टू एनी वन एल्स. सो ट्राई टू गेट ओनली टू योर सेल्फ. अब देखिए, मैंने कहा था आपसे कि किसी भी काम को या तो मुझे करने देना है, तो मुझे क्या करना है, होने देना है. करने देना मतलब क्या, जैसे मान लीजिए कोई बदमाशी कर रहा है आपके क्लास का स्टूडेंट, तो आप क्या कर रहे हो, उसे ठीक है करने देते हो, तो आप कह रहे हो उसे आप अलाउ कर रहे हो, उसे आप क्या कर रहे हो, उसे आप परमिशन दे रहे हो, कोई बात नहीं बच्चा तू कर ले जा, कोई दिक्कत नहीं. ठीक है, सेकेंड केस क्या है, आप ऑब्जर्व कर रहे हो भाई जो हो रहा है ना, अरे ठीक है होने दो यार, जिंदगी ये चलती रहेगी. मीन्स यू आर बिकम जस्ट व्हाट, अ साइलेंट ऑब्जर्वर. बात समझ में आ रही है, कुछ हो रहा है ठीक है होने देते हैं ना, बढ़िया से हम लोग ऑब्जर्व करेंगे इसे सर बैठ. तो ये होता है क्या, ऑब्जर्वेशन करना, होने देना. मेरी बात समझ में आएगी. अगर मैं बात करूँ इसके दूसरे कॉन्सेप्ट की, राजदेव वर्मा बिल्कुल. तो अब मैं बात करूँ इसके दूसरे कॉन्सेप्ट की, दूसरे कॉन्सेप्ट इन द सेंस क्या होता है, मैं आपसे अगर बात करूँ इसके थोड़ा सा हम लोग चलते हैं क्या, किसी भी यूज़ को पढ़ने से पहले एक बात आप समझ लीजिए कि आपको कुछ बातें इसकी और पता होनी चाहिए. जैसे पता होने का मतलब क्या, जैसे इसका सेंटेंस स्ट्रक्चर कैसे है, मतलब हम लोग कैसे सेंटेंस फॉर्म कर सकते हैं, इससे सेंटेंस कैसे फॉर्म कर सकते हैं, मतलब सेंटेंस स्ट्रक्चर क्या होगा इसका. ओके, अगर हम लोग इसके सेंटेंस स्ट्रक्चर की बात करें, तो हम लोग जो सेंटेंस फॉर्म करने चल रहे हैं उसका स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए. तो मैं बात करूँगा, बता दूँ मैं आपको कि जो सेंटेंस स्ट्रक्चर होता है यूज़ के लेट को, बताइए जी फटाफट कहाँ से सेंटेंस हमारा कोई भी स्टार्ट होता है. बिल्कुल सही बात है, जो पहला कस वहां पे क्या होगा, हम लोग क्या करेंगे, लेट का यूज करेंगे.
और लेट के बाद यूज कर, याद रखिएगा यहाँ से आपको कुछ इम्परेटिव वाला भी सेंस मिलेगा, यहाँ से आपको कुछ क्या होगा, एक सेंसेशन मिलेगा आपको क्या, इम्परेटिव केस वाला जो इम्परेटिव सेंटेंसेस होते हैं. ओके, सो व्हाट हैपेंस डू इट, फर्स्ट ऑफ ऑल हियर यू हैव टू यूज लेट इन द स्टार्ट, आफ्टर दैट व्हाट यू विल यूज, और यू कैन से मी, हिम, हर, बताइए जी और क्या क्या हो सकता है. बिल्कुल सही बात है जी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप इसके बाद क्या कर सकते हैं, अस का भी यूज़ कर सकते हैं, और मैं अगर यहीं पर लिख पाऊँ तो देम का भी यूज़ कर सकते हैं. आफ्टर दैट यू हैव टू यूज फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब एंड देन ऑब्जेक्ट, देन ऑब्जेक्ट. दिस इज द मेन कॉन्सेप्ट, ट्राई टू अंडरस्टैंड, दिस इज द मेन कॉन्सेप्ट हाउ यू हैव टू यूज हियर व्हाट आई एम मेंशनिंग हियर. हियर आई हैव, दिस इज द फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब एंड दिस इज द लेट. Means you can also monitor that here, the let always occur the first form of verb. Are you getting my points? One thing that you want to convey to yourself, in some cases, either I will teach you later on that let is also have a reflection of the tense, it have also reflection of tense. But in this case, let will be used only with the first form of verb. It will always use what? Either with the first form of verb. क्या हो रहा है? सिर्फ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ यूज होगा इस केस में, बात समझ में आई. और ऑब्जेक्ट कह सकते हैं अदर वर्ड, ये तो पता आपको कि हर जगह दिखाई देंगे आपको, ये आपको हर जगह दिखाई देंगे भाई साहब. तो मैंने क्या करा कि मैंने क्या करा, लेट का यूज करा, और लेट के साथ मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, लेट के यूज किया कि मैंने मी, हिम, हर और अस. ये क्या है ये भैया हो, हाँ बिल्कुल सही बात है आपकी, कि हम लोग क्या कर रही है, आपने पढ़ा होगा प्रोनाउन के बारे में, ठीक है, नहीं पढ़ा है तो मैं पढ़ा दूंगा, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, मैं पढ़ा दूंगा आपको, ठीक है, उसके लिए कोई ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, बात समझ में आ रही है. तो अगर नहीं पढ़ा है तो मैं पढ़ा दूंगा, बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही जी, हाँ बिल्कुल सही बात है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं आप लोगों को, हम कोशिश करते हैं कि कनेक्ट रहें आप लोगों से. तो ये मेरी बात हो गई. अब जैसे मैं बात करूँ आपसे किसी एक प्यारे से एग्जाम्पल, जैसे मान लीजिए मैंने कोई एग्जाम्पल सोचा लेने के लिए, तो हम एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं जी, जैसे मैं बोलूँ आपसे क्या, लेट मी, Let me learn. अब क्या मैंने बोला आपसे कि let me learn. यहाँ पर मतलब क्या हो रहा है कि भाई मुझे क्या करने दो, learn करने दो, मुझे सीखने दो. Learn करने का मतलब सीखना होता है. Okay? I just, I'm what I'm saying to you. मतलब I'm just asking permission to you. Why are you stopping me there? Let me learn. Okay? If you're not going to learning, it's your personal matter. But I just want to study. I'm studying now. So don't disturb me, don't trouble me. बात समझ में आ गई, don't bother me. तो आप बोल सकते हो क्या भाई, देखो मुझे ना परेशान करो, ठीक है ना, तो मुझे पढ़ाई करने दो. तो जब हमने बात करा किसके परमिशन की बात, तो आपने किसका यूज किया, हमने लेट का यूज किया. बात समझ में आई कि नहीं समझ में आई, जल्दी फटाफट बोलो सब लोग. क्या बोला मैंने आपसे कि लेट मी लर्न, क्या करना चाहिए, मुझे पढ़ने दो, मुझे करने दो, मुझे पढ़ने दो. बात समझ में आ रही है, क्या करो, मुझे आप पढ़ने दो, मुझे आप सीखने दो. ये होता है किसका यूज, लेट का यूज होता है. बात समझ में आ गई. ऐसे ही अगर हम आपसे कुछ सेंटेंसेस अगर और भी बोले, हाँ जी सब लोगों को गुड मॉर्निंग, आप कह सकते हैं क्या, बहुत सारे सेंटेंस यूज कर सकते हैं. लेट का आपको फॉर्मेट बस याद रखना है, इसका फॉर्मेट आप बस समझिए, फॉर्मेट समझिए. तो बहुत सारे क्वेश्चन जैसे यहाँ पर लेट का यूज करना है, ठीक है, लेट क्या करेंगे हम लोग, ऑब्जेक्ट जो हमारे पास मी, हर, ही, सर है, फिर हम लोग वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे, चाहे तो अदर वर्ड और भी कर सकते. जैसे मैं बोलूँ आपसे क्या, लेट मी स्पीक, Let me speak English. अब यहाँ पे क्या बोला मैंने आपसे, भाई देखो let me speak English, मुझे तो बोलने दो. क्या होता है, अपने रूम पार्टनर के साथ है, अपने परिवार में है, अपने फ्रेंड्स के साथ है, तो क्या सोचते हैं हम लोग कि मेरा रूम पार्टनर क्या सोचेगा, मेरे बगल वाला क्या सोचेगा, पता है हम लोग ये सोचते हैं ना कि what he will think about me, what she will think, if he will know that I'm learning English, I'm speaking English in the class, what मेरा पड़ोसी क्या कहेगा, मेरे बगल वाला क्या कहेगा. और बिगेस्ट प्रॉब्लम ये है कि आपका पड़ोसी भी यही सोचता है, जानते हो, वो भी यही सोचता है क्या कि ये बगल वाला क्या सोचेगा. दिस इज द मेजर प्रॉब्लम. आप सोच रहे हो कि वो क्या सोचेगा, मैं इंग्लिश अगर उससे बोलूंगा, बात कर लूंगा, तो अगर इंग्लिश के सामने कुछ भी बोलूंगा, और वो क्या सोचता है तो तुम क्या सोचोगे, इसी में सब लोग एकदम गोल गोल घूम रहे हैं. एवरीवन इज ट्रबलिंग दिस टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स. सो व्हाट यू डोंट हैव, इफ यू विल स्टार्ट लिविंग द अदर्स, बिकॉज दिस इज योर लाइफ, ओके, यू हैव टू लीव. And you don't have to think about the others. This is your reality. And what you have to do according to you, your life, this will be your decisions and your rules. Only that rules, that decision
should not be affect others. It's fine. Okay? There's no problem. बात मेरी समझ में आ गई, तो मैंने क्या बोला आपसे, लेट मी स्पीक इंग्लिश, मुझे इंग्लिश बोलने दो, मुझे इंग्लिश क्या करने दो भाई, मुझे इंग्लिश बोलने दो, लेट मी स्पीक इंग्लिश. ऐसे आप कह सकते हैं क्या, आप कह सकते हैं लेट मी सिंग अ सॉन्ग, लेट मी सिंग अ सॉन्ग, मुझे क्या करो भाई, मुझे थोड़ा गाना वाना गा लेने दो यार, बहुत गाना गाने का मन कर रहा है. लेट मी सिंग अ सॉन्ग, ओके, लेट मी डांस विथ माई फ्रेंड, ओके, हाँ, लेट मी, हाँ, नहीं नहीं स्मोक नहीं भाई, ठीक है, स्मोक की करने की हम बात नहीं कहेंगे, इसके किसी परमिशन हम नहीं देंगे ऑफिशियली, ठीक है. लेट मी ड्रिंक, हाँ ठीक है, पी लो चाय पी लो, और क्या पियोगे, ठीक है. सो व्हाट हैपेंस हियर, इफ यू आर ग्रांटिंग परमिशन टू समवन, यू हैव टू यूज लेट. मेरी बात समझ में आ गई, ये था मेरा अफर्मेटिव वाला केस. अफर्मेटिव का जो यहाँ पे हम लोग पॉजिटिव सेंटेंस की बात करते हैं, यहाँ पे क्या सीखा हम लोगों ने, किसी भी पॉजिटिव सेंटेंस में ओके हम लोग क्या करते हैं, लेट का यूज करके परमिशन देने या परमिशन लेने को, या कह सकते हैं कि ऑर्डर देने लेने को हम लोग वहाँ पे यूज. आई होप आप लोगों को ये बात समझ में आ गई. अगर ये बात समझ में आ गई तो अब हम लोग चलेंगे सेंटेंस के नेगेटिव वाले टाइप पे. हम लोगों ने इसके पर्पज की बात किया, तो हाँ नेगेटिव वाला भी सेंटेंस पढ़ते हैं ना, तो आइए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे. यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, नेगेटिव सेंटेंस देखेंगे. ओके, सो व्हाट हैपेंस इन केस ऑफ नेगेटिव, बताएगा मुझे जी, बताओ नेगेटिव सेंटेंस में क्या होगा, बताओ फटाफट. हाँ बिल्कुल सही बात है. अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, बिल्कुल we will use do, yes, with not. हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे do not का, या कह सकते हैं इसका abbreviation क्या होता है, don't होता है. ओके, उसका हम लोग क्या करेंगे, यूज करेंगे, याद रखिएगा इस बात को. और हम लोग कहाँ पे उसका यूज करेंगे, सेंटेंस के स्टार्टिंग में. जैसे बता दूं मैं आपसे, हम लोग कहाँ पे यूज करते हैं जी, जैसे जो भी हमारे पास होगा नेगेटिव सेंटेंस, हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, डू के साथ नॉट का यूज करते हैं. दूसरा यूज करते हैं यहाँ पे नॉट का. जैसे मैं बोलूँ आपसे, अगर कोई सेंटेंस है उसका स्ट्रक्चर की बात करूँ, तो डू नॉट, या कह सकते हैं कि डोंट प्लस लेट. फिर हम लोगों ने अभी सीखा था ना कि मी, हर, हिज, ओके, जो भी होगा, प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म देन ऑब्जेक्ट. This is my sentence structure while I was going to convert the particular sentence in a negative way. Okay? This pattern we have to follow है. यहाँ पे करना हम लोगों को ये pattern follow करना है. बात समझ में आ गई? आइए आगे देखते हैं. अब मैं बता दूँ आपको एक बात और यहाँ पे, तो ध्यान से देखिएगा इसका example कैसे बनाएंगे. Example बना लेते हैं, don't let him smoke. Okay? Don't let her smoke. मैंने क्या बोला आपसे, भैया हो उसको थोड़ा सा मतलब सट्टा मत मारने दो, ठीक है, उसको धूम्रपान ना करने दीजिए, उसको सिगरेट मत पीने दीजिए. किसको, उसको, मतलब किसी की थर्ड पर्सन की बात कर रहे हैं ना हम लोग, उसको किसी थर्ड पर्सन की बात कर रहे हैं. तो मेरी बात समझ में आ रही होगी, जब भी हम लोग किसी थर्ड पर्सन की बात करेंगे, या कह सकते हैं कि डोंट लेट मी डांस, मुझे डांस मत करने, यहाँ पे क्या हो रहा है, मैं किसकी बात कर रहा हूँ, मैं अपने आप की बात कर रहा हूँ और एज ए थर्ड पर्सन बात कर रहा हूँ. बात समझ में आ रही है. मैंने क्या बोला आपसे, भैया देखो यार तुम मुझे समझ रहे हो ना, आप मुझे मत डांस करने, तो कोई दिक्कत नहीं है, हमें कोई समस्या नहीं है. तो यहाँ पे क्या हो रहा है, परमेज आलम गुड मॉर्निंग जी, सब लोगों गुड मॉर्निंग ऐप में, हाँ हाँ बिल्कुल रहा ऐप की बताऊंगा मैं आपसे, ऐप की लिए परेशान मत होइए आप, मैं अभी बात करता हूँ अपनी टेक्निकल टीम से, क्या सीन चला था, कुछ उसकी दिक्कत आ गई थी, जिससे समस्या थी, बाकी मैं देखता हूँ. तो मैंने क्या बोला आपसे कि डोंट लेट मी स्मोक, मुझे स्मोक मत करने दो. बात समझ में आ रही है. डोंट लेट मी सिंग अ सॉन्ग, मुझे गाना मत गाने दो ना. डोंट लेट मी वॉक हेयर एंड देयर, मुझे यहाँ वहाँ मत घूमने दो. डोंट लेट मी इंजॉय द पार्टी, मुझे पार्टी मत इंजॉय करने दो. तो क्या हो रहा है, मैंने क्या बोला, डोंट, आई डोंट लेट यू सिंग अ सॉन्ग, मैं तुम्हें गाना नहीं गाने दूंगा. हालांकि वो अलग केस होता है, उसकी केस भी बाद में करेंगे, बट याद रखना कह सकते हैं आप क्या, डोंट लेट हर गो, उसे मत जाने दो. ये बात समझ में आ रही है. तो हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे, डू नॉट का यूज कर रहे हैं, किसके साथ यूज कर रहे हैं यहाँ पे, देखिए यार लेट के साथ क्या करते हैं हम लोग नेगेटिव सेंटेंस में, क्या करते हैं हम लोग डू नॉट का यूज करते हैं किसके साथ, लेट के साथ यूज करते हैं. बात समझ में आ गई. तो ये होता है हमारा क्या, याद रखिएगा ये होता है हमारा क्या, नेगेटिव सेंटेंस का फॉर्मेट होता है. ये क्या होता है हमारा, नेगेटिव सेंटेंस का फॉर्मेट, जहाँ पर हम लोग क्या देखते हैं, डू नॉट के साथ क्या करते हैं, लेट का यूज करते हैं. बात समझ में आई, हाँ एकदम बिल्कुल सही बात है. ऐसे हम लोग क्या कर सकते हैं, और भी सेंटेंस का यूज़ कर सकते हैं अगर हम लोग चाहें तो, आराम से कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है. इसको हम लोग अपने पैटर्न में और भी चाहें तो यूज़ कर सकते हैं.
ठीक है, बात समझ आई। तो कह सकते हैं आप कि हम लोग लेट का यूज करके दो टाइप के सेंटेंस बना सकते हैं। अब यहाँ पे होता है, जैसे मान लीजिए मैंने क्या बोला, यहाँ पे मैंने किस ऑब्जेक्ट की बात करी, ओके। अब मैं अगर मान लीजिए किसी थर्ड पर्सन का, किसी अगर मैं नाम लेके बोलूँ, मैं क्या बोल सकता हूँ, क्या कह सकता हूँ मैं, क्या कि डोंट लेट राम टू सिंग अ सॉन्ग। मैंने क्या बोला आपसे कि डोंट लेट राम टू सिंग अ सॉन्ग, राम को गाना मत गाने दो, डोंट लेट राम टू सिंग अ सॉन्ग, मतलब राम को गाना गाने मत दो। बात समझ में आ गई। मैंने क्या बोला आपसे कि डोंट लेट राम टू सिंग अ सॉन्ग, मतलब राम को गाना गाने मत दो। ये बात समझ में आई। मैंने फिर क्या बोला आपसे, मैंने आपसे ये बोला कि राम को गाना गाने मत दो, क्या क्या मैंने आपसे, अब यहाँ मैंने किसी का नाम सेलेक्ट कर लिया। अब मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि भाई और ठीक है हिम का यूज करो हर किसी ऑब्जेक्ट, कोई दिक्कत नहीं, आप किसी का नाम लेके भी कह सकते हो, ओके। डोंट लेट सीता टू गो आउटसाइड, सीता को बाहर मत जाने दो। हाँ, बात समझ में आ रही है। हाँ, बात अगर इतनी बात समझ में आ गई तो आप कह सकते हैं कि दो टाइप का इंपॉर्टेंट सेंटेंस हम लोगों ने सीखा। बात समझ में आई। हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है जी, ओके। सो ये चीज़ें क्या होती है ना, इसका यूज करके हम लोग क्या कर सकते हैं, बहुत सारा पैटर्न बना सकते हैं। तो क्या करना है आपको, आज आप सब लोगों को याद रखिएगा, लेट का यूज करके, अभी आपको मैं कुछ इसके केसेस और बताऊंगा, लेट का यूज करके ठीक है कितने सेंटेंस बनाने हैं, 25 पॉजिटिव बनाने हैं, ठीक है, और 25 क्या करने हैं, नेगेटिव बनाने हैं। ये नेगेटिव रहेगा और ये क्या रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। बात समझ आई। आपको 50 सेंटेंस बनाना है, और बताया मैंने आपसे जब जिस पे आप सब लोग होमवर्क भेजते, मुझे डेली बताना पड़ता है, उसी पे करना है आपको होमवर्क अपना सेंड करना है, ठीक है जी। याद रखिएगा आप सब लोग क्या करेंगे, मैंने बताया आप लोगों से कि आप लोग क्या करेंगे कि हाँ जी, इस पे क्या करेंगे आप सब लोगों को सेंड करना है, ठीक है। यू ऑल हैव टू गिव अ मैसेज, यू हैव टू लीव अ मैसेज ऑन द गिवन कॉन्टैक्ट नंबर, ओके। सो व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू लीव अ मैसेज, इट्स माई गारंटी that I will see and reply you, okay, बात समझ में आई। So don't worry for that, सब लोगों को इस पर रिप्लाई मैसेज करना है, ओके। 54, 55, 44, 43 सब लोगों को, मैं ऑलमोस्ट लोगों का होमवर्क आता, मुझे अच्छा लगता है कि लोग, कुछ लोग हैं जिनका टाइमली एकदम बढ़िया से मिल जाता है। आई विल से थैंक यू टू यू ऑल, ओके, एंड आई विल ऑल्सो अरेंज सम डिजिटल गिफ्ट फॉर यू ऑल, ओके। मैं आप लोगों को कुछ डिजिटल गिफ्ट की व्यवस्था करूँगा, लेकिन जो हमारे आइडल लोग हैं, जो कामचोर लोग हैं, थोड़ा सा वो लोग भी एक्टिव हो जाएं, तो मुझे बहुत खुशी होगी, ठीक है, मुझे बहुत खुशी हो जाएगी। बात समझ में आई। तो दैट्स ऑल फॉर टुडे, हैव अ ग्रेट डे, बाय बाय।